अस्सलाम वालेकुम। ये S1110B लॉक है। ये इसकी कीज है और मेफर 1 कार्ड है और मेफर 1 दो कार्ड दिए गए हैं इसके। यहाँ इसके बैटरी सेल्स लगते हैं, फिटिंग कर ली हमने, ठीक है। और एक ये मैनुअल इसका ऑन ऑफ का है। फिर एक ये बटन है जिससे सिर्फ ये लॉक होगा, ये ओपन नहीं होता। फिर ये कीपैड से भी कंट्रोल होता है। और यहाँ पे 9 वोल्ट की बैटरी लगेगी, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव का कोई चक्कर नहीं है। कीपैड ऑन हो जाता है, उसके बाद आप अपना जैसे बैटरी सेल्स ख़त्म हो गए तो आप इसे डायल कीपैड यूज़ करके कर सकते हैं। इसमें ये काम नहीं कर रहा ये ऑप्शन, तो हम इसे रहने देते हैं। हमने अपने हिसाब से इसे सेट किया था, जो कि अब ये है कि इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे रीसेट का बटन दिया हुआ है। इसको हम 6 सेकंड्स के लिए प्रेस करेंगे तो ये फिर एक बजर देगा, उसके बाद ये रीसेट हो जाएगा पूरा। ये रीसेट हो चुका है। अब इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है 123456। और चेक करने के लिए हम इसको ये देख लेते हैं कि 123 इसका डिफ़ॉल्ट कोड होता है जो इसे फर्स्ट टाइम में ओपन कर देता है। तो हम इसे ये देखते हैं कि 123 हैश इसे ओपन कर रहा है या नहीं कर रहा। तो इसका मतलब है ये रीसेट हो चुका है। और हैश सिंगल हैश पे ये डोर लॉक हो जाएगा। अब इसका हमने जो है सबसे पहले पासवर्ड चेंज करना है। मास्टर पासवर्ड इसका चेंज करने के बाद फिर हमने दूसरा वो बनाना है, यूज़र ऐड होंगे। मास्टर पासवर्ड लाजमी चेंज होगा। तो उसके लिए डिस्प्ले को ऑन किया स्टैटिक से। फिर उसके बाद 1 2 3 4 5 6 हैश। अब ये पासवर्ड मांग रहा है जो आपने देना है, तो मैं पासवर्ड दे रहा हूँ 512600 हैश। सॉरी 1 2 3 4 5 6 हैश। फिर उसके बाद ये आपसे ऑपरेशन मोड पूछेगा। इसके ऑपरेशन मोड है 01 02 03। तो मैं 01 इसका जो है वो मास्टर पासवर्ड के लिए, 02 ऐड यूज़र के लिए और 03 डिलीट यूज़र के लिए। तो मैं सबसे पहले इसका पहला ऑप्शन यूज़ करूँगा 01 मास्टर पासवर्ड के लिए। डिस्प्ले ऑन 1 2 3 4 5 6 हैश। अब ये मोड मुझसे पूछ रहा है बदल के बाद 01 हैश। अब मैं इसमें पासवर्ड दूंगा 512600 हैश। अब ये कंफर्म पासवर्ड मांग रहा है मुझसे 512600 हैश। अब ये मैं 2 टाइम्स प्रेस करूंगा, उसके बाद एग्जिट हो जाऊंगा मैं यहाँ से। अब मैं इसे चेक कर लेता हूँ कि मेरा पासवर्ड चला कि नहीं चला। 1 2 3 4 5 6 हैश तो लग गया।